مركز العلوم والحكم للدعوة والإرشاد. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه فنعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين تمام قسم کی تعریفیں وہ بڑائی وہ کبریائی وہ بزرگی وہ عظمت وہ مجد اللہ رب العزت کے لیے ہے جو ہمارا حقیق مالک ہے حقیق خالق ہے حقیق مدبر ہے لاکھوں کروڑوں درود و سلام ہو سرور کائنات فخر موجودات احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ تعالیٰ نے سارے کائنات کے لیے رحمت بنا کر مبعوث کیا میں اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ جس طرح ہمیں اس مبارک مجلس میں ان مبارک موضوعات کے ساتھ ان مبارک چہروں کے ساتھ اس مبارک مجلس میں جمع کیا ہے اسی طرح ہمیں جنت الفردوس میں جمع کریں آمین یا رب العالمین میں اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہماری عبادتیں ہماری نمازیں ہمارے ذکر و اذکار ہماری دیگر عبادتوں کو قبول فرمائے اور مزید اس میں محنت کرنے کی توفیق بخشے میں اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالی ہم اور آپ کو وہ مبارک رات جسے لیلۃ القدر کی رات کہا جاتا ہے اسے حاصل کرنے اور اس میں ہماری مغفرت چاہنے کی ہمیں توفیق بخشے آمین یا رب العالمین عزیز دوستو بزرگوں بھائیوں بہنوں اور خواتین اسلام رمضان کے ان مبارک راتوں میں ہم نے جن موضوعات کا انتخاب کیا جنہیں آپ مسلسل سنتے ہوئے چلے آ رہے ہیں ان میں سے ایک اہم موضوع ہے کہ اندلس کے اندر اسپین کے اندر مسلمانوں کو کیسے ان پر ظلم کیا گیا اور آخرکار مسلمانوں کو کیسے نکالا گیا میرے دوستو یہ تاریخ جاننا بہت ضروری ہے اگرچہ کہ یہ آج کا میرا موضوع نہیں صرف میں ایک ادنا سا اشارہ کر کے میں اپنی اصل موضوع کی طرف آگے بڑھوں گا میرے دوستو یہ تاریخ ہم میں سے ہر آدمی کو جاننا ضروری ہے کیونکہ اندلس اور ہندوستان میں بہت سے ایسے گوشے ہیں ایسے علاقے ہیں جو بالکل متشابہ ہیں ایک دوسرے سے بہت حد تک جڑے ہوئے ہیں اور یہ جو مسلمانوں کے دشمن ہیں ہندوستان کے اندر انہوں نے ہم سے زیادہ اس کی تاریخ پڑھ رکھی ہے اور انہوں نے اپنے کارگردگیوں کو مراحل میں طے کیا ہے مراحل میں اس کی تقسیم کی ہے ہر مرحلے میں ایک نئی چیز ایجاد کرتے ہیں مسلمانوں کے اندر فتنے فسادات عام کرتے ہیں اور اس کے بعد اس کے پاداش میں مسلمانوں کے چین و سکون کو ختم کر کے مسلمانوں کو مجبور کرتے ہیں کہ اس بستی کو اپنی بستی نہ کہیں اور اس بستی کو چھوڑنے کی تیاری کریں
तो मेरे दोस्तों, ये दोनों बस्तियों में बहुत सारे ऐसे गोशे हैं जो एक दूसरे से मिलते हैं, इसलिए हमको चाहिए कि उस खित्ते अर्ज अंदलुस की तारीख मुकम्मल तौर पर पढ़ें और जाने के दुश्मनों ने कैसे स्टेप्स उठाए और किन किन मराहल में कैसे कैसे मुसलमानों पर हमला किया और किन किन गोशों में किस तरीके से इन्होंने अपनी जो है चालाकियां, अपनी कैद, अपने मकर को इस्तेमाल किया, जाना बहुत जरूरी है मेरे दोस्तों। इससे पहले कि मैं इस ताल्लुक से गुफ्तगू करूं, मैं चाहता हूं कि आज हम औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के ताल्लुक से चंद अहम बातें जान लें, क्योंकि मेरे दोस्तों ये वो ऐसे आदमी हैं जिन्होंने हिंदुस्तान के अंदर एक बहुत ही बेहतरीन मिसाल कायम की और हिंदुस्तान के अंदर शरीयत की तनफीज, शरीयत जो एक मुद्दत से इसे हां नाफिज नहीं की गई थी, उसे इन्होंने नाफिज कर दिखाया एक हद तक, और इनका जोहद, इनका तक्वा और इनके कारनामे इस काबिल है कि इनका जिक्र बार बार किया जाए। और ये ऐसे बादशाह हैं जिनके गुजरने के बाद मुसलमानों का जवाल हिंदुस्तान में शुरू हो गया। ये जैसे ही चले गए, इन्होंने मजबूत हुकूमत कायम करने के बाद जैसे इनकी हुकूमत खत्म हो गई, वैसे मेरे दोस्तों वहां से, उस नुक्ते से जवाल का आगाज हुआ और मुसलमान पे दर पे तदरीजन एक के बाद एक, वक्तन फवक्तन कमजोर होते गए, यहां तक कि अंग्रेजों ने मुसलमानों पर मुकम्मल तसल्लुत हासिल कर लिया, मुसलमानों को मुकम्मल तौर पर रौंदा, उन्हें जलील किया और रुसवाई के अयाम मुसलमानों को देखने पड़े, और उसके बाद मुसलमानों को तकसीम किया गया, मुसलमानों की ताकत तोड़ी गई, मुख्तलिफ फितने खड़े किए गए, आखिरकार मुसलमान जो 1000 साल से इस बस्ती में, इस मुल्क में हुकूमत कर रहे थे, उनकी हुकूमत मेरे दोस्तों जाती रही। और जो हिंदुस्तान की खिदमत किए, हिंदुस्तान में इन्होंने ऐसे ऐसे चीजों को ईजाद किया जिनके जरिए से हिंदुस्तान सारी दुनिया में सर उठाकर खड़ने का काबिल हुआ मेरे दोस्तों, जबकि इससे पहले हिंदुस्तान की तारीख नहीं थी, लोग नहीं जानते थे। मुसलमान आए, इन्होंने बेहतरीन तंजीम, बेहतरीन इमारतें, बेहतरीन हुकूमत, इंसाफ इन्होंने नाफिज किया और सारी दुनिया को बताया कि देखो इस्लाम ने हिंदुस्तान को क्या दिया और इस्लाम के जरिए से हिंदुस्तान को क्या फायदे हुए, इन्होंने बताया मेरे दोस्तों। तो ये औरंगजेब की शख्सियत बहुत अहमियत इस नाहिये से है जिनका मैं जिक्र कर रहा हूं। इससे पहले कि हम इनकी जिंदगी मुख्तसर तौर पर आपके सामने पेश करें, चंद अहम सवाल आपके जवाब देना मैं जरूरी समझता हूं। सबसे पहला सवाल यह है कि आम तौर पर हम मुसलमानों के दरमियान देखते हैं, मुसलमान हैं उनके दरमियान देखते हैं कि उनके अंदर, उनके एक दिल के गहराई में, अंदर दिमाग के अंदर यह बात बैठी हुई है कि मुसलमान हिंदुस्तान के नहीं हैं। हाल में मैं एक आदमी से गुफ्तगू कर रहा था, वो बाकायदा शरीय आलिम है, तालिब इल्म है, उनसे जब मैं गुफ्तगू कर रहा था, उन्होंने ऐसे बताया कि देखो भाई, बहरहाल मुसलमान हिंदुस्तान की नहीं है और ना हिंदुस्तान मुसलमानों का है। वो अपनी बात का आगाज इस नुक्ते से कर रहे हैं तो मुझे बहुत ताज्जुब हुआ। मैंने कहा कि भाई आप कहां से बात कर रहे हैं, आप क्या कह रहे हैं, आप सोच कर देखिए कि आप कितनी बड़ी गलती कह रहे हैं, जबकि हिंदुस्तान मुसलमानों का है, रहेगा और आइंदा रहेगा मेरे दोस्तों। हिंदुस्तान मुसलमानों का है, मुसलमानों ने हिंदुस्तान को बनाया, हिंदुस्तान में मुसलमानों की बहुत सारे अहसानात, करम फरमाया मौजूद हैं, जिनकी दलील ये कुफार खुद जानते हैं, कुफार खुद इसकी शहादत देते हैं मेरे दोस्तों। तो क्या मुसलमानों का हिंदुस्तान है या फिर उनका है जो अपने आप को ब्राह्मण कहते हैं, अपने आप को कहते हैं कि हम हिंदू हैं और हम हिंदुस्तान के हैं। ये मुसलमान वो हैं जो बाहर से दाखिल हो गए, आकर घुसकर बैठ गए, जबरदस्ती इन्होंने हुकूमत की। ये अहम सवाल है, इसका जानना बहुत जरूरी है मेरे दोस्त। और ये असल में हिंदुस्तान में है, अब ये आप ब्राह्मणों का मसला ले लीजिए, ये हिंदुओं और उनमें जो खास तौर पर ये ब्राह्मणों हैं, ब्राह्मणों का मसला ले लीजिए, ये कहते हैं कि हिंदुस्तान हमारा है और मुसलमान बाद में आए, तारीख गवाह है मेरे दोस्तों कि ये भी हिंदुस्तान में दाखिल हुए और ये सेंट्रल एशिया से आए, ईरान से ये हिंदुस्तान में आकर हमला किए और हिंदुस्तान में जो द्राविड़ी हुकूमत कर रहे थे उन्हें इन्होंने मार भगाया, उन पर इन्होंने कैसे कैसे जुल्म किए, तारीख की किताबों में आज भी है मेरे दोस्तों। आप एक 5000
पुरानी तारीख पढ़ेंगे हिंदुस्तान की तो ये मालूम होता है कि हिंदुस्तान के अंदर हड़प्पा और मोहनजोदड़ो नाम के दो बड़े बड़े सिविलाइजेशन थे, बड़ी हुकूमत थी, इतनी बड़ी हुकूमत थी और ये 600 साल तक हुकूमत कर रहे थे। कितने साल? 600 साल तक हुकूमत कर रहे थे अफगानिस्तान से लेके गुजरात के तक और नीचे जाइए बीदर तक, एक बहुत बड़ी उन्होंने हुकूमत कायम की, 600 साल तक हुकूमत कायम की। और यहाँ पर जिन लोगों ने खुदाई की, जिन्होंने तहकीक की, वो ये बताते हैं कि इस इलाके में कहीं पर भी बुत परस्ती के निशानियां नहीं है। ये जो माहिरीन है, तारीख के माहिरीन जिन्हें आर्कियोलॉजिस्ट कहा जाता है, ये लोग जमीन खोदते हैं। जमीन मेरे दोस्तों ये तारीख का खजाना है, ये अपने खजाने बोलती है। लोग खोलकर इसमें से चीजें निकालकर उसे देखकर ये कहते हैं कि फलां हुकूमत ने, फलां लोगों ने यहाँ हुकूमत की और ये पत्थर इतने साल पुरानी है, ये चीजें इतने साल पुरानी है, इस पर तहकीक करते हैं। तो जब वो इलाकों पे जाके उन्होंने तहकीक की जहां ये दो कबीले रहते थे, दो कबीलों ने जो बड़ी हुकूमत कायम की, कहीं पर भी अदना सा इशारा नहीं मिलता कि ये लोग बुतपरस्त थे, बल्कि उल्टा ये कहते हैं कि इनके यहां बुतपरस्ती आम नहीं थी और यहाँ इस जमीन में इतनी बेहतरीन हुकूमत थी, इनके यहाँ जो ड्रेनेज सिस्टम है इतनी बेहतरीन अंदाज से इन्होंने इसे नाफिज किया, सारी दुनिया में इसकी मिसाल कहीं और नहीं मिलती। ट्रांसपोर्टेशन इतने बेहतरीन अंदाज से इन्होंने बना रखा था, समंदरों के जरिए से, नदियों के जरिए से, इसकी मिसाल पूरे तारीख में नहीं मिलती। तो एक बेहतरीन कौम वहां पर थी, अच्छे तरीके से रह रहे थे, अमन अमान से रह रहे थे, अचानक ये कौम जवाल पजीर हो गई, अचानक ये कौम खत्म कर दी गई। अब मौरखी कहते हैं, मैं 5000 साल पुरानी बात बता रहा हूं, अब मौरखी ये कह रहे हैं कि कैसे इतनी बड़ी सल्तनत जिन्होंने 600 साल से ज्यादा हुकूमत की और बेहतरीन हुकूमत की, अचानक कैसे गायब हो गए। बास लोगों ने कहा कि आंधी आई, बास लोगों ने कहा जलजला आया, बास लोगों ने मुख्तलिफ रीजंस दिए और बास मौरखीन ने यकीनी तौर पर यह कहा कि इन लोगों पर आर्या कबीलों ने आकर हमला किया और इनके बस्तियों को उन्होंने नेस्त नाबूद कर दिया। जो लोग चैन और अमन से थे उन्हें इन्होंने मार भगाया, उन्हें जलील किया, उन्हें गुलाम बनाया, उनके बस्तियों की ईंट से ईंट बजा दी, किसी ईंट को दूसरे ईंट के ऊपर नहीं छोड़ा। इस अंदाज से इन्होंने मेरे दोस्तों हंगामा मचाया और वो अमन से जो हुकूमत रह रही थी वो खत्म हो गई। अब ये जो आर्या आए ये कोई और नहीं मेरे दोस्तों, यही ब्राह्मण है, ये आए हिंदुस्तान में 5000 साल पहले और बाकायदा इन्होंने वहां के लोगों को भगाया, अपनी हुकूमत कायम की। क्यों ये आए, क्यों हिंदुस्तान पर हमला किया, कोई और रीजन नहीं मेरे दोस्तों, उनकी बस्तियां कहरसाली में पड़ गई, पीने के लिए पानी नहीं और पूरी खेतियां सूख गई और लोग मर रहे थे। अपने पेट को बचाने के लिए, अपने जिंदगी को बचाने के लिए ये हिंदुस्तान में हमला आवर हुए और यहाँ के कबीलों को, यहाँ के मामूली लोगों को इन्होंने जबह किया, कत्ल किया और उन्हें उन्होंने ठाकर फेंका। उसके बाद घुस बैठे, अपनी हुकूमत इन्होंने कायम की। उसके बाद वैदिक पीरियड शुरू होता है, उसके बाद इन लोगों ने मुस्तकिल हुकूमत कायम कर ली। ये हिंदुस्तान में जैसे ही आए इन्होंने हिंदुस्तान में तबकाती निजाम कायम किया, तबकाती निजाम कायम किया है ना, जिसे जात पात कहते हैं। इन्होंने जातों की चार तकसीम की, कहा कि पहले जात जिन्हें ब्राह्मण कहा जाएगा, ये ब्राह्मण वो है जो मंदिरों और पुजारियों और खुदा को खुश करने के लिए पूरे सामान मुहैया करने वाले यही होंगे, यही मुजावरत करेंगे, यही दीनी सरगर्मियों के बड़े रहेंगे। किसी दूसरे कबीले को कहीं से भी हक नहीं मिलता कि वो दीनी सरगर्मियों में हिस्सा ले, मंदिरों में आए, मंदिरों के पुजारियों के साथ में बैठे, किसी को इसकी इजाजत नहीं। सिर्फ यही लोग रहेंगे और इन्हें पैसे देना चाहिए, जो भी बादशाह बनेगा वो ब्राह्मणों को मुफ्त में खिलाएं, मुफ्त में उन्हें सैलरी दें, मुफ्त में उन्हें रखें। इस ढंग से इन्होंने जात पात का निजाम कायम किया और अपने आप को सबसे ऊपर रखा। उसके बाद इन्होंने कहा कि ये दूसरे दर्जे में आते हैं वैष्णवास, वैष्णवास वो है जो ब्राह्मणों की खिदमत करेंगे और मंदिर की वो खिदमत करेंगे जो बाहर दुनिया से ताल्लुक है, मंदिर की हिफाजत करेंगे और उसके बाद बस्ती कायम करेंगे, बस्ती में एडमिनिस्ट्रेशन देखेंगे। उसके बाद तीसरे दर्जे पर इन्होंने उस जात को रखा जिसे इन्होंने कहा क्षत्रियास, ये क्षत्रियास वो हैं जो लड़ाई लड़ेंगे ब्राह्मणों के लिए, अपने खून को बहाएंगे,
अपने गर्दन को हथेलियों में लेकर लड़ेंगे और बस्ती की हिफाजत करेंगे। और आखिरी दर्जे में इन्होंने रखा मेरे दोस्तों शूद्रों को, ये वो लोग हैं जो असल हिंदुस्तानी थे, असल इस बस्ती के बाशिंदे थे, असल हिंदुस्तान के बासी थे, इन्हें इन्होंने शूद्र कहा। शूद्र का माना मनभूस लोग, गंदे लोग, इन्हें दूर करना चाहिए। ये इंसान के शक्ल में जानवर हैं, ये जलील के मुस्ताहिक हैं। ये कहके मेरे दोस्तों इन्होंने हिंदुस्तान की बहुत बड़ी तादाद को शूद्र कहा और इन पर जुल्म किया और इनसे ऐसे ऐसे काम लेते जिसे अगर इंसानियत सुने तो सर पीट कर रह जाएगी। इंसानियत का जनाजा निकाला इन्होंने मेरे दोस्तों। अगर कोई शूद्र कोई वेद को सुन ले तो उसे पकड़ के उसके कानों में लोहा पिघला कर डाल दे। अगर ब्राह्मण घर से बाहर निकले और उसकी नजर शूद्र पर पड़ गई, उसकी सजा क्या है मेरे दोस्तों? उसकी सजा उस दिन उसे कत्ल कर दिया जाएगा। इस तरीके से मुख्तलिफ ऐसी ऐसी चीजों को इन्होंने ईजाद किया जिसे इंसानियत पढ़े तो ये कहे कि ये इंसान नहीं। इस ढंग से जात पात का निजाम इन्होंने कायम किया और खूब सुन किया मेरे दोस्तों। तो अब तारीख गवाह है और ये मैं मेरी बात नहीं कह रहा हूं, ना ये मुसलमान उलमा की बात है, ये उन अहले इल्म की बात है जो हिंदुओं में से है। वो मौरखीन की बात सुना रहा हूं जो उनमें से है। वो ये तारीख लिख रहे हैं मेरे दोस्तों, वो ये कहते हैं कि इस तरीके से आर्या है और इस तरीके से इन्होंने अपने साथ एक मजहब लाया और जिसमें इन्होंने बहुत सारे करप्शन पैदा किए, वेद अपने साथ लाए और पता नहीं क्या क्या इन्होंने हिंदुस्तान में कारकर्दगियां की जिनसे इस्लाम और जिनसे हिंदुस्तान को बहुत नुकसान हुआ। तो तारीख अच्छी तरीके से बताती है कि जो आज मुसलमानों के कहते हैं कि तुम भारत से आए, तुम फुला हो, तुम अरब से आए हो, तुम मुगल हो, तुम तुर्क हो, तो हम पूछते हैं कि तुम कौन हो? तुम भी तो बाहर आए थे, है ना? कांच के घर में रहने वाले दूसरों पर फंदक फेंका नहीं करते, तुम्हारी भी वही हालत है। और दुनिया में मेरे दोस्तों कहीं से भी ये कोई भी दावा नहीं कर सकता कि ये बस्ती मेरी है ना। दुनिया में लोगों ने हिजरत की, एक बस्ती छोड़कर दूसरी बस्ती में गए, सेटल हुए। ये कानून है, अल्लाह ने दुनिया को ऐसे ही बनाया, ऐसे ही लोग चल रहे हैं। तो इस एतबार से इनका ये दावा गलत है और हम मुसलमानों को जान लेना चाहिए कि हिंदुस्तान मुसलमानों का है और हम वो लोग हैं जो हिंदुस्तान में आए और हिंदुस्तान में आने के बाद हिंदुस्तान को अपनाया। हम अंग्रेज जैसे नहीं, ना हम डच जैसे हैं, ना हम पोर्चुगीज जैसे हैं, ना हम दूसरे यूरोपियन जो मिशनरीज आए, यूरोपियन कॉलोनिज्म के लोग आए, उन जैसे जो आए हिंदुस्तान को खूब लूटा, ये अंग्रेज आए। जो अंग्रेज की तारीफ में ये हमेशा इनकी ज़बान आगे आगे आती है, तर्क है, तो इनसे देखिए अंग्रेजों ने क्या किया। अंग्रेज हिंदुस्तान में आए, हिंदुस्तान को खूब लूटा, आए थे लूटने के लिए। इन्होंने ट्रेन सिस्टम बनाया यहाँ के माल को लूट लूट कर लेकर जाने के लिए। 150 साल इन्होंने हिंदुस्तान को खाली किया, हिंदुस्तान के मामूली लेबर्स के खून चूसे और चंद सिक्कों में इनसे काम लेते और इन सिक्कों को ये करोड़ों रुपए में बदलाते मेरे दोस्तों यूरोप में। यही कुछ कह रहे लोग, हिंदुस्तान को इन्होंने कुछ भी नहीं किया बल्कि हिंदुस्तान को तितर बितर किया, कमजोर किया और जुल्म किया। लेकिन मुसलमान ऐसे नहीं है। तारीख उठाकर पढ़िए, बड़ी बड़ी किताबें लिखी गई हैं जिनमें यह साबित किया गया है कि मुसलमान वो हैं जिन्होंने यहां पर सही तहजीब कायम की। कपड़े पहनना लोगों को सिखाए और मुसलमान पाक रहना लोगों को सिखाए और उसके बाद मुसलमान आने के बाद बहुत बड़ा कारनामा मुसलमानों का जो सूरह अल हुरूफ में लिखना चाहिए, मुसलमान हिंदुस्तान में आने के बाद यहां जो शूद्र थे उन पर बेतहाशा जुल्म होता था। ये शूद्र है मेरे दोस्तों जिन्होंने बेवक्त इस्लाम कबूल किया। नॉर्थ में यूपी के अंदर एक बहुत बड़े आलिम है जिसका नाम अब्दुल अजीज मैमनी, इनकी दावत पर ये शूद्र लोग, ये कमजोर लोग, मासूम लोग, मसाकीन, एक ही वक्त में 50,000 लोग इस्लाम में दाखिल हुए। क्यों? वजह क्या? क्योंकि इन्होंने यहां का जुल्म देखा, जुल्म झेल झेल कर परेशान थे, चाहते थे कि आर मिल जाए। मुसलमान आए और उन लोगों ने आर मुहैया किया, इन मासूमों की खून की हिफाजत की। ये बहुत बड़ा कारनामा है मुसलमानों का, बहुत बड़ा कारनामा है। आप ठाकर तारीख पढ़ेंगे तो आपको मालूम होगा कि जिसके जरिए से मुसलमानों ने लाखों की तादाद के लोगों को गुलामी से रिहा किया और उन्हें इंसान होने का हक दिया। और इस्लाम मेरे दोस्तों ऐसा मजहब है, ऐसा दीन है, वो ये कहता है तुम सब अल्लाह के सामने एक हो। इन्ना अल्लाह कहता है इन्ना खलकनाकुम ज़कर व उन्था व जअलना
कुम शुऊब व कबाइल लितअरफू, ऐ लोगों जान रखो कि तुम एक मर्द और औरत से पैदा हुए हो, हमने तुम्हें नेशंस और कबाइल में बनाया है ताकि तुम लोग आपस में शनाख्त कर लो, आपस में पहचान लो, एक दूसरे के ऊपर जाने के लिए नहीं, एक के ऊपर एक चढ़ने के लिए नहीं, जुल्म करने के लिए नहीं, असबियत के लिए नहीं, बल्कि तुम आपस में तारुफ कर लो, आपस में मिलकर रहो, इसलिए इस्लाम ने निजाम दिया मेरे दोस्तों। तो ये जात पात का निजाम इस्लाम आया तो इसे इस्लाम ने इसके छितर उड़ा दिए, इसके छिजोरे उड़ा दिए, और उसके बाद यहाँ के मुसलमान, यहाँ के लोगों ने बड़ी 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 तादाद में तेजी से आगे बढ़कर इस्लाम कबूल किया मेरे दोस्तों। तो ये अच्छी तरीके से जानना चाहिए कि हिंदुस्तान मुसलमानों का है और मुसलमान हिंदुस्तान के हैं। अगर कोई ये कहे कि हिंदुस्तान मुसलमानों का नहीं, ये लोग बाहर से आए हैं, तो आप जान लीजिए कि आदमी तारीख के मामले में जाहिल है, तारीख नहीं जानता, या तो फिर जानता है तो गलत जानता है, सही ढंग से उसने तारीख नहीं पढ़ी। आप हमारे हिंदुस्तान के उलमा उठाकर देखिए, ये पहले लोग हैं जिन्होंने हिंदुस्तान की तारीख लिखी, हिंदुस्तान की तारीख लिखी, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ चीजों में मुसलमान बहुत आगे रहे मेरे दोस्तों। तो ये सवाल था जिसका मैं जवाब देना चाहता था। अच्छा, मुसलमान हिंदुस्तान में कब आए? मैं एक बहुत बड़े हिस्ट्री प्रोफेसर के पास सुन रहा था, वो हिंदुस्तान की तारीख में गुफ्तगु कर रहे हैं, हिंदुस्तान की तारीख बता रहे हैं। तो वो साहब पता नहीं कैसे प्रोफेसर बन गए और कैसे इन्होंने बड़ी बड़ी डिग्रियां इन्होंने पास कर ली। ये अपने लेक्चर में सुनाते हैं कि हिंदुस्तान में मुसलमान महमूद गजनवी के जमाने में, हिंदुस्तान में मुसलमान इस्लाम को लाने वाला ये महमूद गजनवी है जिसने हिंदुस्तान में 17 मरतबा हमला किया और सोमनाथ के टेम्पल को नेस्तो नाबूद कर दिया, ये इस्लाम लेकर आता है। मैंने कहा कि भाई आप कैसे प्रोफेसर हैं, कहां से आपको प्रोफेसरी मिल गई, आपको किसने जो है तारीख का माहिर बना दिया, जबकि आप तारीख के बाद में सिफर हैं, तब तो क्या तारीख के बाद में सिफर है, जीरो है। महमूद गजनवी 400 हिजरी में आए मेरे दोस्तों, जबकि मुसलमान हिंदुस्तान में कब आए, बहुत कदीम तारीख है। हिंदुस्तान मुसलमान, हिंदुस्तान में मुसलमान मेरे दोस्तों दो तरीके से आए, एक है हुकूमत लेकर आए जिसे आप कहिए ऑफिशियल एंट्री, है ना, ऑफिशियल आए, ये तिजारत के जरिए से, है ना, अरब तिजारत के पुराने हामी थे, तिजारत करते थे, समुद्रों में सफर करना इनका पेशा था। तो जब मुसलमान अरब ने पहले, तो अरब ताजिर जो मुसलमान थे वो तिजारत के लिए निकलते थे, और कहा जाता है कि उस्मान रज़ी अल्लाह अन्हु के जमाने में या फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाने में खुद बास ताजिर आए जिन्होंने लाकर साउथ इंडिया में इस्लाम फैलाया, साउथ इंडिया में इस्लाम फैलाया। नॉर्थ में इस्लाम आने से कई साल पहले साउथ में इस्लाम आ गया मेरे दोस्तों ताजिरों के जरिए से, और केरला में बहुत सारी मसाजिद हैं जो आज भी ये गवाही देती हैं कि मुसलमान यहाँ बहुत कदीम जमाने में आए, और इस इलाके के मुसलमान जो थे, असल मुसलमान जो हैं ये असल में कोई दूसरे मजहब की तबाह करते थे, लेकिन ताजिरों के अखलाक देखे, उनका लेन देन देखा, तिजारत का अंदाज देखा, और अभी मुसलमान मेरे दोस्तों एक ऐसे मजहब से तारीफ हो रहे हैं जो सच्चाई सिखाता है तिजारत में और लेन देन में इंसाफ सिखाता है। तो इन लोगों ने इनके अखलाक से जो है तासुर लिया, मुतासिर हुए, मुसलमान हो गए। ये पूरा इलाका आप इधर चलिए, केरला के इलाके चलिए और तमिलनाडु आइए, ये पूरे साहिल इलाकों में इस्लाम आ चुका था मेरे दोस्तों। आपका एक कोंकण में इस्लाम मुसलमान आए थे, और उसके बाद ये कीड़करे में मुसलमान आए थे, और उसके बाद नीचे नागौर कोइल में बाजीरा के मुसलमान आए थे। जहां कहीं भी बंदरगाहें थी, जहां कहीं भी हॉर्बार्स थे, जहां ताजिर आते थे, अरब ताजिर आते थे, ये ऐसे ही उतरे तो इस्लाम फैला थी, बड़ी तेजी से इस्लाम फैल गया मेरे दोस्तों। तो ये मोहम्मद बिन कासिम जो 972 हिजरी में नाथ से दाखिल हुए, उनसे पहले यहां मुसलमान है, ये अच्छी तरीके से जान लेना चाहिए, यही तारीख है। और ये सिर्फ मुसलमान नहीं कहते बल्कि गैर मुसलमान मुअर्रिख भी यही कहते हैं कि इस्लाम बहुत फैला चुका था। अब एक ऑफिशियल एंट्री हुई मुसलमानों की मोहम्मद बिन कासिम अस-सक़फ़ी के हाथों से, मोहम्मद बिन कासिम अस-सक़फ़ी 972 हिजरी में, 92 हिजरी में ये अपने साथ लश्कर लेकर सिंध में दाखिल हुए। इसकी तारीख ये है, कहा जाता है कि सिंध का एक बादशाह था जिसका नाम धीबल, है ना, इसका नाम दायर, और वो दैबल के इलाके में रहता था। ये जो दायर था, इसने मुसलमानों के बाज कश्तियों को रोका,
कराची के पास इलाका पड़ता है। बास कश्तियों को रोका और मुसलमानों को उसने उतारा, अपने पास अरज कर लिया। अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि मुसलमान कहां जा रहे थे, कैसे कराची से गुजर रहे हैं। तो मालूम हुआ कि मुसलमान सौ से जा रहे हैं और कहा जाता है कि इसमें हाजियों की तैदा थी और इसमें बास बेवा मुसलमान औरतें थी, उनके बच्चे थे। ये वो अरब थे जो साउथ इंडिया और श्रीलंका में रहते थे और उनके खानदान वापस अपने इलाके जा रहे थे। तो ये बादशाह ने उस कश्ती को पकड़ लिया, रोक लिया और बहुत सारे लोगों को उसने मार दिया। तारीख ये मैं 9 हिजरी की बात बताऊं। तो उसके बाद ये खबर मेरे दोस्तों किसे पहुंची, उस वक्त के ईस्ट इस्लामिक वर्ल्ड के गवर्नर जिसे हज्जाज बिन यूसुफ अस-सकफी कहा जाता है, उसे खबर पहुंचती है। हज्जाज बिन यूसुफ अस-सकफी ये इस्लामी तारीख में बहुत मशहूर आदमी, इसका जुल्म सबसे ज्यादा मशहूर है, इससे पहले के इसका जोहर और इसकी कुरान की तिलावत, इसका जुल्म बहुत मशहूर है ना। ऐसा बादशाह था जो कूफे की तबीयत के लिए बहुत मुनासिब था। ये जब बादशाह बनकर आया, इसे मलिक अब्दुल मलिक बिन मरवान ने गवर्नर बनाकर भेजा कूफा में, क्योंकि कूफा के फितनों को रोक नहीं पा रहा था। ये फितने अली रजी अल्लाह अन्हु के जमाने में शुरू हुए, फितने खत्म होने का नाम ले नहीं रहे। एक फितना खत्म हो रहा है तो दूसरा फितना उठकर खड़ा हो रहा है। तो अब्दुल मलिक बिन मरवान बर्दाश्त नहीं कर पाया, तो इसने आखिरकार एक ऐसे आदमी को तलाश की जो वाकई सफा आदमी था, खून बहाना इसके लिए गोया के पानी पीने के बराबर था। तो हज्जाज बिन सकफी को इख्तियार करके अब्दुल मलिक बिन मरवान ने कूफा भेजा। एक अलग तारीख है कि कैसे हज्जाज बिन यूसुफ ताइफ में मामले कुरान का उस्ताद था, कुरान का एक टीचर था, वो आगे बढ़ के इतना बड़ा पोस्ट कैसे लिया, एक मुस्तकिल तारीख है जिसमें मैं जाना नहीं चाहता। तो कूफे का गवर्नर बनाकर भेजा गया, तो कूफा वालों के फितनों को इसने बड़ी आसानी से भस्म कर दिया, बड़ी आसानी से खत्म कर दिया। और फितने जो कई साल से चल रहे थे इसने बड़ी आसानी से खत्म कर दिया मेरे दोस्तों। तो हज्जाज बिन यूसुफ अस-सकफी के जमाने में ये वाकया हुआ कि जो बादशाह दायर है पास हाजियों को रोक लिया। और खबर जब हज्जाज बिन यूसुफ को पहुंची तो हज्जाज बिन यूसुफ ने अपने चचा साहब भाई या फिर भतीजा कहिए मोहम्मद अल कासिम को तैयार करके लश्कर देकर भेजता है, कहता है कि जाओ जाकर मुसलमानों को छुड़ा लाओ। तो मोहम्मद बिन कासिम उस वक्त उनकी उम्र सिर्फ 18 साल की थी, जब हिंदुस्तान में आए तो उनकी वक्त उम्र सिर्फ 18 साल की थी, अपने साथ लश्कर ला रहे हैं जिनकी तादाद 10,000 से ज्यादा नहीं। अब खूबी यह है कि हज्जाज बिन यूसुफ जो जुल्म और जो है उसके बेइंसाफियों के लिए मशहूर है, ये इस लश्कर में 75% अपने पैकेज से स्पॉन्सर कर रहा है, 75% पैसे अपने पॉकेट से स्पॉन्सर कर रहा है। क्योंकि उस वक्त के जो बादशाह थे सुलेमान बिन अब्दुल मलिक जो दमिश्क में रहते थे, उन्होंने कहा कि मेरे पास पैसे नहीं, मैं पैसों से इस ताल्लुक से गौर नहीं कर सकता। तो हज्जाज ने इस मामले को सीरियस किया, चाहा कि मुसलमानों को बचाया जाए, औरतें और बूढ़िया फंसी हुई हैं। तो इसने 75% अपने पैकेट से स्पॉन्सर किया, उसके बाद एक लश्कर बनाया जिसकी तादाद 10,000 की थी। तो मोहम्मद बिन कासिम लश्कर लेकर सिंध में दाखिल हुए और सीधे उस बादशाह के पास गए जिससे जुल्म किया, बड़ी आसानी से उसका मामला थमा दिए और वो पूरे इलाके को इस्लाम में दाखिल कर दिए। ये मेरे 2 हिजरी के वाकया थे। उसके बाद तकरीबन 200 साल तक इस्लाम सिंध और बलूचिस्तान और आज का जो पाकिस्तान है इसी इलाके में घूम रहा था। उनका कैपिटल था मल्टान में कैपिटल बनाए, वहां पर जो है दारुल खिलाफा बना गया और ये इसी इलाके में इस्लाम था। अब 200 साल तक मोहम्मद बिन कासिम जाने के 200 साल तक अरबों ने हुकूमत की। अब इनकी हुकूमत आपस में कोई मर जाता कोई भाग जाता है ना, कोई सही ढंग से हुकूमत 200 साल तक नहीं कर पाए। यहां तक के महमूद अल गजनवी आए 300 हिजरी में, ये काबुल से आए मेरे दोस्त, ये गजनवी खानदान के बड़े मजबूत हुकूमत उस वक्त अफगानिस्तान में चल रही थी उसके बादशाह थे। इनका नाम था महमूद बिन सुब्तगी। ये अपने साथ लश्कर क्यों ले लेकर आए, वजह क्या था, शुरू हमला करना था नहीं, इन्हें खबरें मिल रही थी कि अरबों की हुकूमत कमजोर होती जा रही है, ये लोग सही ढंग से हुकूमत कर नहीं पा रहे हैं ना, ये हुकूमत के अहल हैं। और उसके बाद इन्हें सोमनाथ टेम्पल के ताल्लुक से खबरें आ रही हैं कि वहां पर 10,000 देवदासियां हैं, 10,000 देवदासियां हैं, हजारों की तादाद के पुजारियां हैं और करोड़ों रुपए इस मंदिर में हैं। और यहाँ इस मंदिर में जो बेहयाइयां हो रही हैं, इस मंदिर में जो इंसानियत के खिलाफ काम हो रहे हैं, तो महमूद अल गजनवी को ये खबरें पहुंचती रही, चाहते थे कि यहाँ के
के यहाँ के जो लोग हैं, यहाँ के जो इंसान हैं, उन्हें इन मुसीबतों से रोके, तो लेकर आए लश्कर। पहले मरतबा हमला किया, कामयाब नहीं हुए। उसके बाद हमला कामयाब नहीं हुए। इस तरीके से मेरे दोस्तों इन्होंने 17 मरतबा हमले किए और आखिरकार कामयाब हुए और सोमनाथ टेम्पल को उन्होंने खत्म किया। वहां पर जो जुल्म हो रहा था उसे उन्होंने खत्म किया। खत्म क्या माना, यह नहीं कि पूरे मंदिर को तोड़ दिया, वहां के जो जिम्मेदार थे उन्हें हटाकर दूसरों को उन्होंने बिठाया जो मंदिर का अदा कर रहे थे। मंदिर को उन्होंने नहीं तोड़ा ना उनके, हाँ वहां के जो माल और दौलत थे उन्होंने लेकर गया, लेकिन महमूद अल गजनवी के बेटे बाद में वो वापस लाकर हिंदुस्तान को दे दिए, पैसे गए थे फिर वापस आ गए। तो ये महमूद अल गजनवी। उसके बाद मेरे दोस्तों मुसलसल मुख्तलिफ खानदानें आई जो हिंदुस्तान में हुकूमत की। महमूद अल गजनवी के बाद वो आए लेकिन मुस्तकिल हुकूमत कायम नहीं की, वो आए मसाल हल के वापस चले गए। कहा जाता है इस वजह से अफगानी नहीं टिक पाए क्योंकि हिंदुस्तान की गर्मी बहुत ज्यादा थी। अफगान जो गजना से आए थे, काबुल से आए थे, उनकी बस्तियां ठंडी होती, बर्फ वाली बस्तियां होती, और वो यहाँ पर रह नहीं पाए। आए लेकिन वापस चले गए, कई मरतबा फिर वापस चले गए। आखिरकार ये पूरे चले गए तो एक दूसरे लोग आए जिन्हें लूधी कहा जाता है। ये खानदान है लूधी खानदान, अफगान है ये। आए इन्होंने हुकूमत की और उसके बाद तुगलक आए, उन्होंने मुद्दत तक हुकूमत की। और उसके बाद मेरे दोस्तों बाबर आए, जहीरुद्दीन बाबर फरागना से अपने साथ लश्कर लेकर हिंदुस्तान में दाखिल हुए। 1530 पर 5 ईस्वी की बात कर रहा हूँ, 1530 पर 5 ईस्वी में एक लड़ाई हुई जिसका नाम पानीपत की लड़ाई। इस लड़ाई में लड़ने वाले कौन है, बाबर और हिंदू नहीं, बाबर और लड़ने वाले इब्राहिम लोदी मुसलमान, वो इधर हुकूमत कर रहे थे। बाबर आके हमला किए और उन्हें हटा कर बाकायदा हिंदुस्तान में इन्होंने मोगोलिया सल्तनत कायम की। बैठ जाइए भाई, बार बार उठे बैठे। बाकायदा इन्होंने हिंदुस्तान में मुस्तकिल हुकूमत कायम की मेरे दोस्त। 1530 पर 5 ईस्वी के बाद ये हिंदुस्तान में आए तो मेरे दोस्तों इन्होंने किताब लिखी, बाबर खुद एक किताब लिखी जिसका नाम बाबर नामा। ये किताब में इन्होंने हिंदुस्तान कैसे चलाए ऐसी ऐसी बातें लिखी मेरे दोस्तों जिनका जिक्र करना जरूरी है। सबसे पहले इन्होंने कहा, ये किताब बाबर नामा इन्होंने लिखा अपने बेटे हुमायूं के लिए। उनके बाद जो उनके बेटे हुमायूं जो बादशाह बने उनसे इन्होंने ये किताब के जरिए से नसीहत की, बताया कि कैसे तुम हिंदुस्तान में हुकूमत करना चाहिए। तो उस वक्त इन्होंने बाबर ने उस किताब में कहा कि हिंदुस्तान के बाशिंदे अक्सर गैर मुसलमान हैं, यहाँ पर हिंदू रहते हैं और हमको अल्लाह ने इन पर ताकत दी है, हम इन पर हुकूमत कर रहे हैं, लिहाजा हमें चाहिए कि इनके साथ इंसाफ से चले, इनके साथ रवादारी करें, इन्हें मजहबी छूट दे, वो मंदिर जाएं जहां जाएं सबका इंतजाम करें, हुकूमत की तरफ से इंतजाम करें। मेरे दोस्त उस जमाने से लेकर काशी मथुरा हरिद्वार ये जो मशहूर मंदिर है जिसे हम सुनते हैं, मशहूर मंदिर है, बड़े बड़े मंदिर है जहां पर लोग पिलग्रिमेज करते हैं, जाते हैं वगैरह, हज वगैरह करते हैं उनके, ये बड़े बड़े मंदिर हैं, यहाँ पर बाकायदा तेल, वहां के पुजारियों की तनख्वाह और वहां के इलाकों में इन मंदिरों के लिए वक्फ पैदा किया गया और आमदनी का जरिया किया गया। ये सब करने वाले कौन थे मेरे दोस्तों, बाबर थे। और अपने बेटे हुमायूं को ये कह रहे हैं कि देखो ये जो मैंने किया तुम इसे बाकी रखो, ये ऐसा मुल्क है जिसमें हम सेकुलरिज्म कायम कर रहे हैं, हर मजहब वाले को हक है कि वो मजहब पर चले, किसी पर जुल्म करना ये हमारा इस्लाम नहीं सिखाता। ऐसे बेहतरीन गाइडलाइन से मेरे दोस्तों ये किताब जो है बाकायदा इंग्लिश में है लेकिन लोग नहीं जानते, ठाकर देखना चाहिए कि बाबर ने क्या क्या कहा। और उसके बाद अपने लड़के से इन्होंने यहां तक कह दिया कि बेटा ये जो हिंदू है ये बछड़े को मुकद्दस समझते हैं, बछड़े को मुकद्दस समझते हैं, अगर मुमकिन हो तो इसे ज़बह ना करो, अगर मुमकिन हो तो इसे ज़बह ना करो। बाबर ने यहां तक कहा ताकि ये कायम कर दे कि मुसलमान और हिंदू दोनों मिलकर इस मुल्क में रह सकते हैं, एक दूसरे पर जुल्म ना करें। ये बाबर है, उनकी किताबें बातें मौजूद है। उसके बाद बाबर ने एक मुद्दत तक हुकूमत की और बाबर एक ऐसे आदमी है जिन्होंने हिंदुस्तान को खूबसूरत बनाया। ये पहले आदमी है जिन्होंने हिंदुस्तान में बगीचे बनाए, गार्डन्स बनाए और हिंदुस्तान में कालीन, वरना उससे पहले लोग कालीन हासिर में बैठ बैठ के पैर उनके सुन जाते थे, ये बाकायदा कालीन लाए, उसके बाद रोई लाए और बस्ती को भी इन्होंने डेवलप किया। और ये वो आदमी जिन्होंने पोस्टल सर्विस शुरू किया, पोस्ट ऑफिस इन्होंने बनाया बाकायदा, तो हिंदुस्तान को बहुत तरक्की किया मेरे दोस्तों बाबर। और उसके बाद उनके लड़के आए हुमायूं जो साहब कमजोर आदमी थे, ताकत हुकूमत चलाने के अंदर नहीं थी लेकिन इंसाफ में मशहूर थे, लेकिन इंसाफ में काफी मशहूर थे हुमायूं। 5 साल की हुकूमत थी
और उसके बाद एक दूसरे आदमी आए जिनका नाम शेर शाह सूरी, शेर शाह सूरी, ये सूरी खानदान के थे, अफगानी थे, लेकिन ये बाबर की हुकूमत के खिलाफ थे, बाकायदा लड़ाई लड़ी, हिमालय को हटा के उसे ईरान भेज दिया। ये तकरीबन 30 साल तक हुकूमत करते रहे मेरे दोस्त, ये सूरी, शेर शाह सूरी 30 साल तक हुकूमत करते रहे। इनकी खूबी ये है कि ये पहले आदमी है हिंदुस्तान की तारीख में, पहले आदमी, नोट कीजिए इस बात, पहले आदमी है हिंदुस्तान की तारीख में जिन्होंने ट्रांसपोर्टेशन के लिए इंतजाम किए, सड़कें बनाई, रोड्स बनाए, बड़े बड़े सिटीज को इन्होंने कनेक्ट किया। और ये कितनी मुद्दत में मेरे दोस्तों, कम मुद्दत में, 25 साल और 20 साल की मुद्दत में इन्होंने हिंदुस्तान के अहम अहम सिटीज को कनेक्ट किया। आज भी आप कश्मीर जाएंगे जहां पर भद्री पहाड़ियां हैं, वहां पर रास्ते बनाना मुमकिन है, वहां पर एक रास्ता गुजरता है जिसका नाम शेर शाह सूरी रोड, क्योंकि उन्होंने कायम किया, आज भी नाम मौजूद है। तो रोड सिस्टम कायम किए, इंसान कायम किए और पोस्टल सर्विस को लेना और आगे बढ़ाया। और उसके बाद ये ऐसे आदमी हैं जिन्होंने अपनी हुकूमत में मिनिस्ट्रीज में किसे दाखिल किए, गैर मुसलमानों को दाखिल किए। इनके जितने मिनिस्टर्स मुसलमान थे उससे ज्यादा मिनिस्टर्स गैर मुसलमान थे मेरे दोस्त। बहरहाल इन्होंने हुकूमत की, उसके बाद हुमायूं वहां के एक बादशाह की मदद से दोबारा हमला किए और शेर शाह सूरी के मामला खत्म हुए, हुमायूं फिर कब्जे में आ गए, हुमायूं की हुकूमत रही। और उसके बाद उनके बेटे अकबर तख्त पर बैठे, उनके बेटे अकबर तख्त पर बैठे। ये अकबर जब तख्त पर बैठे, ये साहब की उम्र 12 से ज्यादा नहीं, सिर्फ 12 साल का बच्चा था जिसे हुकूमत में बिठा दिया गया। ये साहब की खूबियां ये है कि ये निरे जाहिल थे, है ना, लिखना पढ़ना नहीं जानते थे, किसी जबान पढ़ना नहीं जानते थे। और दूसरी बहुत बड़ी खूबी ये है कि ये इतने दुनिया परस्त आदमी थे, इतने शोहरत पसंद थी है, और ये चाहते थे कि ये जमीन में बड़े बनकर रहे, बचपन से बड़े होने की ख्वाहिश थी। ये तमाम चीजें मिली, मलगोबा बनी तो मफासिब और परेशानियां इतनी आम हुई जिसकी आप तारीफ सुनेंगे अंतरी। ये साहब 50 साल हुकूमत की, कितने साल, 50 साल हुकूमत किए। और ये वो साहब हैं जो शरीयत से दूर, किताबो सुन्नत से दूर, फारसी नहीं जानते, अरबी से वाकिफ नहीं। और इस पर मुसीबत ये है कि इनके खास मुशीरीन ब्राह्मणों में से हैं। अकबर और बीरबल के वाकयात आपने सुना हो, ये बीरबल कोई नहीं, इसके नाम ब्राह्मण था, ये एक मुंशी था और एक पुजारी था जिसे अकबर ने अपने खास मुशीरों में दाखिल कर लिया। और अकबर के साहब का इतना दीवाना हुआ, हर चीज में इन्हीं से मशवरा करता। अब ये साहब ने बगैर अकबर के मालूम हुए उनके जहन में वो तमाम चीजों को चढ़ा दिया जो शरीयत के खिलाफ, जो शरीयत उसे इजाजत नहीं दे। तो ये साहब 50 साल हुकूमत किए, इनके बहुत सारे बीवियां हिंदू मजहब से उनका ताल्लुक था। और बहुत बड़ा इन्होंने फितना किया, बहुत बड़ा फितना ये किया कि इन्होंने फतेहपुर सीकरी, सीकरी इलाका है नॉर्थ में, शिकरी के पास इन्होंने इबादत गाह के नाम ही एक इमारत बनाई, नाम उसका रखा इबादत गाह, इबादत गाह, इबादत करने की जगह, नाम तो अच्छा रखा इन्होंने, लेकिन मैं कहूंगा कि फितने की जगह थी, है ना, तमाम किस्म के फितने यहां से ये एक्सपोर्ट और इंपोर्ट करते थे। ये साहब इबादत गाह बनाए और इबादत गाह बनाने के बाद हर मजहब के लोगों को इधर बुलाया, चाहे वो मजूसी हो, हिंदू हो, ईसाई हो, मुसलमान हो, और मुसलमानों के मुख्तलिफ फिरके, अब तसव्वुफ के मुख्तलिफ सिलसिले, नक्शाबंदी, है ना, कादरी, है ना, और उसके बाद दूसरे सिलसिले सहरावर्दी, ये सिलसिले के लोगों को जमा किए। इबादत गाह में होता इबादत तो नहीं होती थी, उधर सिर्फ बहसो मबाहस होते थे, बहसो मबाहस होते थे, इस्लाम का कोई एक अकीदा उठा कर रखा जाता और इन मुंशियों से, इन पुजारियों से पूछा जाता था आप इस ताल्लुक से क्या कहते हैं। अब वो खूब इसके खिलाफ जो है प्रोपेगेंडा करते, कहते, अब मुसलमान बादशाह जब भी कुछ कहते हैं तो अकबर उन्हें दबाता, नहीं नहीं तुम गलत कह रहे हो, ये आदमी जहनी तौर पर, दिमागी तौर पर पूरे का पूरा इन लोगों की तरफ मायल था। अब इबादत गाह इसने बनाई तो सारे लोगों को जमा किया, बहसे मुबाहसे चलते रहे। ये वो जमाना है जब अकबर ने चाहा कि बाज ईसाइयों को बुलाए, बाकायदा यूरोप से रابطہ कायम किया, बाद ईसाइयों को बुलाया बहस करने के लिए और उनका मजहब पेश करने के लिए। असल में ये चाहता ये था कि तमाम मजहबों को जोड़कर एक नया मजहब निकाले। अब इसके जहन में एक बात दाखिल हो गई थी, वो 1000 हिजरी का दौर था, 1000 हिजरी हो गई थी, अब इसके जहन में बात दाखिल हो रही थी और दाखिल हो चुकी थी कि कोई मजहब 1000 हिजरी से ज्यादा नहीं रहता, 1000 साल से ज्यादा नहीं रहता। तो इस्लाम आके 1000 हिजरी हो गया तो चाहता था कि एक नया
एक नया दीन लेकर आए, यही इसकी कोशिश थी। तो इसने लोगों को जमा किया, इसके साथ नवरत्ना के नाम से नौ बड़े बड़े, नवरत्ना के नाम से नौ बड़े बड़े इसके पास स्कॉलर्स थे, उसमें अक्सर और बेशतर ब्राह्मण थे, पुजारी थे, और वो बाज जोगियों के टाइप के लोग थे जो यहाँ पर इसके पास बैठकर अकबर के जहन को फिरा रहे थे, उसकी जहन साजी कर रहे थे। यहाँ तक इसने बहसों मबाजे किए, जैसे मैंने कहा कि यूरोप से ईसाइयों को बुलाया और मुसलमानों के साथ कहा कि तुम अपना मजहब पेश करो, ये ईसाई अपना मजहब पेश करेंगे। उस जमाने में ईसाई आए तो उन्होंने कुरान की आयत कोट की और कहा कि कुरान की आयत में फलां फलां चीजें हैं, ये गलत है, नरक मिलता, और मुसलमानों से जवाब का तलब किया उन्होंने। अब मुसलमान उलमा की हालत ये है कि ये एक दूसरे का मुंह ताकर देख रहे हैं कि ये कुरान है आयत, ये हालत थी मेरे दोस्त। हाँ, आप इनसे कुरान के बारे में मत पूछिए, हदीस के बारे में मत पूछिए, आप तसव्वुफ के बारे में पूछिए, सिलसिलों के बारे में पूछिए, नक्शाबंदियों के बारे में पूछिए, कादरियों के बारे में पूछिए, या आपको रुमूज और औकाफ सुनाएंगे, उम्दा बातें सुनाएंगे, लेकिन किताब और सुन्नत के इनसे कोरे हैं। अभी सारी आया हुआ बाकायदा मजलिस में जिनका चले गए इबादतगाह। तो अकबर इन तमाम चीजें करने के बाद आखिरकार उसने फैसला किया कि हर मजहब के अच्छी चीजों को मैं लूंगा, हर मजहब के अच्छी चीजों को लूंगा। तो इस्लाम से इन्होंने क्या लिया, कुछ भी नहीं लिया। दूसरे मजहब से क्या लिया, शराब पीना इन्होंने जायज करार दिया, है ना, जिना कोई गलत नहीं, उसके लिए सजा जो है रजब नहीं होगा, और मौसीकी जायज है, है ना, और गैर मुसलमान औरतों से शादी करना जायज है, चार ही नहीं बल्कि कितनी भी शादियां कर सके, अपने मफादात अपने डिजायर्स को इसने मुकम्मल दीन का शक्ल दिया, और इस दीन का नाम रखा दीन इलाही, और इसने इसके ताल्लुक से किताब भी लिखकर शाया की दीन इलाही के नाम से। तो बहुत बड़ा फितना मेरे दोस्त, इस जमाने में मुसलमान उलमा इतने कमजोर हो गए थे, दीनी तालीमात इतने कमजोर हो गई थी, गैर मुसलमान गैर शरई अफकार, इस्लामी हुकूमत है लेकिन गैर शरई अफकार, इस्लाम के मुखालफत करने वाले अफकार, इस्लाम के जड़ों से टकराने वाले अफकार आम हो गए। अब मसाजिद वीरान हो गए, अब नमाजी नहीं है मसाजिद में, अजाने नहीं हो रही है क्योंकि मस्जिद जाना जरूरी नहीं, नमाज पढ़ना जरूरी नहीं। इस तरीके से 50 साल मेरे दोस्तों फितने के गुजरे, लेकिन ये 50 साल जहां इस्लाम को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, मुसलमानों को बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, ये 50 साल इस्लामी दुश्मनों के लिए बहुत ही उम्दा और समझते हैं, बहुत ही अच्छा दौर समझते हैं। आज भी जब भी अकबर का नाम लिया जाता है तो कहते हैं द ग्रेट अकबर, हम कहते हैं द ग्रेट नहीं, मुमकिन नहीं, ऐसा नहीं, द ग्रेट हो नहीं सकता क्योंकि इसका ग्रेट कम है, ये कैसे ग्रेट बन सकता। मेरे हाँ, अकबर साहब गए तो उनके लड़के आए जिनका नाम था जहांगीर। ये साहिबा ये काफी इंसाफ में मशहूर थे, अपने वालिद साहब के रास्ते से थोड़े हटकर थे, उनको मालूम था कि वालिद साहब ने दीन का मलगोबा बना दिया है, दीन के नाम से इन्होंने गैर दीन को मशहूर और मारूफ कर दिया है, गैर दीनी अफकार के नशो इशाद कर रहे थे। तो ये साहब इन्होंने थोड़ी तब्दीली लाने की कोशिश की, लेकिन ये साहब बहुत जल्दी गुजर गए। तो उसके बाद उनका लड़का आया जिसका नाम शाहजहां था, उसका नाम शाहजहां था, ये काफी अच्छी हुकूमत की, बहुत दूर तक इसकी हुकूमत फैली, लेकिन ये अपने आखिरी जमाने में साहब तकरीबन मजनून हो गए थे, इनकी बीवी मर गई, बीवी से इतनी मोहब्बत हुई कि मुल्क का पूरा पैसा इन्होंने इमारत बनाने में लगा दिया, 20,000 की तेरा को इसने इन्होंने रिक्वायर किया, और करोड़ों रुपए खर्च करके ये जो ताजमहल आप देखते हैं इसकी तारीख इसकी तामीर में जुड़ गए, सारा वक्त इसी के पीछे लगा रहे हैं। अब मुल्क के दुश्मन एक तरफ अंग्रेज है, एक तरफ पोर्चुगीज है, एक तरफ ईसाई है, और एक तरफ ये जो सफवी शिया है, अब एक तरफ दूसरे दुश्मन है, सब दुश्मन अब आपको हिंदुस्तान को बतौर केक समझ के काट काट के ले जा रहे हैं। ये साहब आगरा में बैठ के वो उम्दा इमारत की तामीर के ख्वाबें देख रहे हैं और इसी के इंतजार में हैं, यहां तक कि इमारत तामीर हो गई और इसी के पीछे पूरा वक्त लगा रहे हैं। तब उनके लड़के जिनका नाम दारू शिकवा था, देखे के वाले साहब अब हुकूमत नहीं चला रहे हैं, अभी ये सिर्फ जो है ये इमारत के पीछे बहुत शगफ है, अब इसके मजनून होते जा रहे हैं। तो इनके लड़के आए दारू शिकवा, वो शाहजहां से हुकूमत लेकर वो हुकूमत कर रहे थे शाहजहां, लेकिन हुकूमत पूरी दारू शिकवा की चल रही थी। अब दारू शिकवा ऐसे आदमी है जो बिल्कुल अकबर के नहज पर चल रहे थे, बिल्कुल अकबर के नहज पर चल रहे थे, उन्हें इस्लाम से कोई लगाव नहीं, अलबत्ता तसव्वुफ के सिलसिलों से लगाव है, सही सरीह साफ और शफाफ कुरान की आयतों से लगाव नहीं, अलबत्ता पेचीदगियां भूल भुलैया तसव्वुफ के
इनसे इन्हें गहरे ताल्लुकात है, इसके पीछे लगे हैं। अब शराब खोरी देखिए, मुझरे देखिए, बेकार के रुमूज औकात देखिए, सब कुछ चल रहा है। ये साहब हुकूमत में चढ़ बढ़ गए। अब इनकी हुकूमत चल रही थी उस जमाने में मेरे दोस्तों, औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह हैदराबाद दक्कन के गवर्नर थे, हैदराबाद दक्कन के गवर्नर थे। ये ऐसे आदमी हैं, इन्हें अल्लाह ताला ने अच्छे अच्छे उस्ताद नसीब किए। मेरे दोस्तों अच्छे उस्ताद मिलना बहुत बड़ी नियामत है, तो इन्हें अच्छे उस्ताद मिले। इनके उस्ताद वो हैं जो अकबर के जमाने में अकबर की मुखालफत की एक बहुत बड़े आलिम, जिनका नाम था शेख अहमद सरहिंदी, मुजद्दिद अलसानी शेख अहमद सरहिंदी। ये अकबर के जमाने में जब वो फितने बर्पा कर रहा था इबादतगाह में ठहर कर, अकबर के खिलाफ इन्होंने बहुत कुछ किया और उसके जो है पूरे नजरिए को तोड़ा, बेहतरीन मुनाजरे किए और दलायल से किताबें लिखी। गोया कि इस्लाम जो डूब रहा था वहां, उसे इन्होंने बाकायदा उठाकर खड़ा किया। बहुत बड़ी खिदमत थी। मुस्तकिल तकरीर से उनके ताल्लुक से दरकार है, मैं सिर्फ इशारा कर रहा हूँ। तो मुजद्दिद अलसानी ने बहुत अच्छी खिदमत की, इन्होंने अपने शागिर्दों को छोड़ा, उनके बाद शागिर्द औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के उस्ताद बनते हैं, औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के असातिज़ा बनते हैं। इनसे ये कुरान सीखते हैं, तजवीद के तहत कुरान सीखते हैं, फन हदीस पढ़ते हैं, फिक्र हासिल करते हैं, तारीख पढ़ते हैं, अरबी जबान, फारसी जबान, तुर्की जबान, अंग्रेजी जबान, फ्रेंच जबान, तकरीबन 6-6 जबानों के माहिर बने और इल्म से मुसल्ला हुए। और उसके बाद जब इनके काबिलियतों को शाहजहां ने देखा तो इन्हें बहुत कम उम्र में दक्कन की जिम्मेदारी दे दी और दक्कन में ये तकरीबन 20 साल तक हुकूमत करते रहे बतौर गवर्नर। दक्कन में इनकी हुकूमत थी, बड़े अमन का दौर था दक्कन में, और जहां कहीं भी फितने सर उठाते बड़े आसानी से ये पसपा करते, बहुत अच्छी खिदमत कर रहे थे मेरे दोस्तों। जब उन्होंने देखा कि दारुशिकवा साहब अब शाहजहां को पीछे बिठा के अब इनके हाथ में हुकूमत है, तो औरंगजेब को मालूम है कि अकबर के जमाने में क्या क्या फितने हुए, कैसे कैसे परेशानियां हुई और कैसे कैसे इस्लाम को नुकसान हुआ। ये नहीं चाहते थे कि दोबारा इस्लाम को नुकसान हो, तो बाकायदा इन्होंने तैयारी की, जाकर दारुशिकवा से लड़ाई हुई, फैसला खुद मारका हुआ। और मारके की बहुत सारी तफसीलें मिलती है कि लड़ाई जब शुरू हुई तो इनके लश्कर में बहुत बड़ी तेदा डर कर जाकर दारुशिकवा से मिल गई। कम मुट्ठी भर लोगों को लेकर दारुशिकवा से लड़ाई लड़ते हैं और दारुशिकवा को माजूल करके दिल्ली के तख्त में बैठ जाते हैं, गद्दी में बैठ जाते हैं, और वहां से एक सुनहरा दौर शुरू होता है। ये वाकया थे मेरे दोस्तों 1650 पर 8 ईस्वी के वाकया आपको सुना रहा हूँ। औरंगजेब की पैदाइश है 1609 की, 1609 की तकरीबन जब इनकी उम्र 50 या फिर 45 साल की थी, ये गद्दी में बैठते हैं, खिलाफत के मुस्तखत में बैठते हैं, बादशाहत मुस्तखत में बैठते हैं। अब उसके बाद हुकूमत शुरू करते हैं, तो बहुत सारे कारनामे हैं मेरे दोस्तों, बहुत सारे कारनामे। अरब उलमा के ताल्लुक से तफसील से लिखकर कहते हैं कि एक ऐसी शख्सियत है जिनके ताल्लुक से हम गाफिल हैं। हम सलाहुद्दीन अय्यूबी को पढ़ते हैं, है ना, हम अंदलुस के अंदर यूसुफ बिन ताशफीन को पढ़ते हैं, हम अब्दुल्ला बिन यासीन को पढ़ते हैं, दूसरे बड़े बड़े हस्तियों को पढ़ते हैं, लेकिन हमने हिंदियों के साथ जुल्म किया, हम औरंगजेब आलमगीर की तारीख नहीं पढ़ते, हम में से अक्सर और बेशतर लोग नहीं जानते। उन्होंने बिल्कुल सही कहा, ये वाकई आदमी है और एक बहुत बड़े अरबी प्रेटर है जिनका नाम अली तत्तावी, और ये कहते हैं कि इन्हें खुलफा राशिदीन में दाखिल किया जा सकता है। उतनी बेहतरीन हुकूमत इन्होंने की, 56 साल इनकी हुकूमत रही। और ये ऐसे आदमी है मेरे दोस्तों जो बादशाह बनने के बाद सबसे पहले इन्होंने हुकूमत में ये ऐलान करवा दिया कि अब शरीयत यहां पर नाफिज की जाएगी। ये बहुत बड़ा ऐलान था जमाने के तवाज अकबर के बाद, वो एक तवील 100 साल की मुद्दत जिसमें दीन के पर्ख चुरा दिए गए, ये दौर के बाद एक ऐसा दौर शुरू हो रहा है जिसका बादशाह बैठते ही ये ऐलान करता है कि ये इस्लामी हुकूमत है, इस्लामी शरीयत नाफिज की जाएगी। ये बहुत बड़ा ऐलान था मेरे दोस्तों। और उसके बाद इन्होंने इनकी हुकूमत में इनके दरबार में जो हराम चीजें थी, मुजरे नाच गाने रक्स जिसका दौर दौरा था, शराब का दौर दौरा था, ये तमाम चीजों को बाहर निकालते हैं। बहुत कम ऐसी मिसाल मिलेगी मेरे दोस्त। ये बहुत बड़ा मुजाहिदाना तरीका है, रवैया है, सांप को बाहर निकालते हैं, बिल्कुल शरीय इंतजाम कायम करते हैं और उसके बाद अहले इल्म को करीब करते हैं, अहले इल्म उनके बहुत करीब थे। उसके बाद जोहर का ये आलम तकवा इतना कि ये हुकूमत से तनख्वाह लेते नहीं थे, ये अपना रोजमर्रा मेरे दोस्तों किसमें गुजार रहे थे,
ये टोपी भूनते थे, उसके कारीगर थे। टोपी भूनकर इसे बेचकर इससे उनका गुजारा चलता था। अब वो बादशाह तो लोग दबदबा नहीं, ये आते हैं आम लोगों की तरह। इनकी खबर मिली कि पंजाब के अंदर इनका गवर्नर बिल्कुल बादशाहों की तरह, अकबर और शाहजहां की तरह जिंदगी गुजार रहा है, तो फौरन खत लिखकर कहते हैं कि तू गवर्नर रहना चाहता है नहीं रहना चाहता है, बिल्कुल आम लोगों की तरह रहना है तो रहो वरना गवर्नरी छोड़ दो। और वो फौरन दब गया। ये ऐसे बादशाह हैं मुगल सल्तनत में जिन्होंने बहुत वसी हुकूमत कायम की। इनकी हुकूमत मेरे दोस्तों अफगानिस्तान ईरान के हदूद से लेकर चंजू जब थी, कहां तक सिंजी आप देखते हैं आपकी सिंजी, यहां तक इनकी हुकूमत थी। तस्वीर कीजिए कितनी बड़ी हुकूमत है, और इतनी बड़ी हुकूमत को मेरे दोस्तों ऐसे आसानी से चला रहे हैं। इतने बेहतरीन मुनसिब और इतने बेहतरीन एडमिनिस्ट्रेटर थे कि इनकी मिसाल बहुत कम मिलती है। ऐसे टाइम के पाबंद और वक्त बर्बाद करना नहीं जानते, इतने बिजी आदमी रात में तहज्जुद गुजार रहे, और ऐसे घुड़सवार के जब इनकी उम्र सिर्फ 14 साल की थी, एक मरतबा शाहजहां के साथ दिल्ली में गुजर रहे थे तो एक हाथी जो था भिड़क गया। हाथी अचानक पागल हो जाता है, तो अचानक पागल हो गया और एक अजीब शहजादे घोड़े में बैठे हुए थे, इनके घोड़े को हाथी ने पछाड़ दिया। हाथी से घोड़े से नीचे गिर पड़े तो इतना गुस्सा आया कि तलवार लेके हाथी से लड़ने के लिए खड़ गए और बाकायदा हाथी पर दो वार करके उसके सूंड को काट दिया। इनकी इनकी शिदात इतनी मशहूर हुई कि लोग बचपन ही से इन्हें पहचानने लगे कि ये औरंगजेब वो है जिसने हाथी के सूंड को काटा। हाथी से इन्होंने मुकाबला किया, बचपन से मशहूर हो गए थे। तो बहुत शुजा आदमी थे, दिलेर आदमी थे, और वाकया और दूसरे चीजों से डरते नहीं थे, हमेशा आगे बढ़ना ही जानते थे, और दुश्मनों को इस अंदाज से इन्होंने पसपा किया कि इनका जमाना राजपूत है, फला खानदान है, फला रंगा बंगा है, उनकी बड़ी बड़ी हुकूमतें हैं, लेकिन कोई उफ तक नहीं कहता। सब खामोश है, देख रहे हैं कि औरंगजेब कैसे हुकूमत कर रहे हैं। और उसके बाद मेरे दोस्तों इन्होंने बाकायदा ज़कात सिस्टम कायम किया। मुसलमान जो बड़े बड़े जागीरदार रखे बैठे हुए, ढेर सारा सोना उनके पास है, लेकिन कोई आदमी गरीबों का ख्याल नहीं करता। तो इन्होंने बाकायदा ज़कात सिस्टम कायम किया, है ना। शरीयत इन्होंने नाफिज की, लेकिन मैं कहूंगा मुकम्मल शरीयत इन्होंने नाफिज नहीं की। एक हद तक जो इनसे मकदूर में था, हद तक मकदूर इन्होंने नाफिज किया, और शरीयत की खूबियों से लोगों को जो है दो चार किया, आरास्ता किया, और उसमें से ज़कात सिस्टम था मेरे दोस्तों। बाकायदा ज़कात सिस्टम इन्होंने कायम किया, और मुसलमानों से 2.5% लेते थे और गरीबों में तकसीम करते। जब मुसलमानों पर इन्होंने ज़कात सिस्टम कायम किया तो गैर मुसलमान ने वो कुछ भी नहीं देखे, जिनकी बहुत बड़ी तादाद है, मुल्क से लुत्फंदोज हो रहे हैं, हर किस्म के फायदे उठा रहे हैं, है ना, गवर्नमेंट उन्हें हर किस्म के फायदे दे रही है। ऐसी सूरत में मुसलमान 2.5% देंगे और ये जो गैर मुसलमान है कुछ भी नहीं देंगे, ऐसे तो जुल्म हो जाएगा मुसलमानों पर। तो इन्होंने जिजिया का सिस्टम कायम किया, और ये बहुत बड़ी गलती के तौर पर पेश किया जाता है, और ये चीज बुनियाद बना के औरंगजेब को हिंदू कुश कहा जाता है, मंदिर फोड़ने वाले कहा जाता है, हिंदुओं के दुश्मन कहा जाता है। बिल्कुल गलत बात है मेरे दोस्त। आप तहकीक करेंगे तो मालूम होता है कि इन्होंने बिल्कुल बेहतरीन इंसाफ से काम किया, और आज भी तारीख गवाह है कि औरंगजेब के मिनिस्टर्स ज्यादा हिंदू हुआ करते थे, मुसलमान कम होते थे, हिंदू इनके मिनिस्ट्री में ज्यादा हुआ करते थे, और हर बात में हुकूमती चीजों में हिंदू मुशीरी हिंदू मिनिस्टर से राय मशवरा लेते थे। तो जहां ज़कात सिस्टम इन्होंने काम किया तो वहां जिजिया का सिस्टम काम किया। जिजिया का सिस्टम बहुत आसान सिस्टम है मेरे दोस्त। जिजिया क्या है कि गैर मुसलमान जो इस्लामी मुमलकत में रहते हैं, जो कादिर हैं, मालदार हैं, जिनके पास पैसे हैं, बड़े हैं, बच्चे नहीं है ना, मालदार लोग हैं, इनसे एक अमाउंट बादशाह फिक्स करता है उनकी हालत देखकर। बच्चों से नहीं लिया जाएगा, बूढ़ियों से नहीं लिया जाएगा, जबकि ज़कात क्या है, बच्चे के पास भी पैसे हैं तो ज़कात देना पड़ेगा, औरत के पास पैसे हैं उसे भी ज़कात देना पड़ेगा। लेकिन जिजिया ऐसा नहीं होता मेरे दोस्त, बच्चों के पास से नहीं लिया जाता। एक बच्चा है, उसके वालिद ने उसे विरासत में बहुत कुछ लिख दिया, लेकिन जिजिया उसे नहीं लिया जाएगा। बच्चा है तो नहीं लिया जाएगा, औरत है तो जिजिया नहीं, और ये जो मजहबी पादरी हैं, मजहबी पेशवा हैं, इनसे जिजिया नहीं लिया जाता। जिजिया सिर्फ उनसे लिया जाता है जो बाकायदा मालदार हैं, और जो बाकायदा हुकूमत से फायदे उठा रहे हैं, और उनके बहुत सारे जागीरदे हैं, देने पर कादिर हैं, तो उन्हें बादशाह एक अमाउंट फिक्स करता है और वो अमाउंट उनसे लेता है, बस। जुर्म नहीं है, झूठ कहते हैं कहने वाले, तारीख को बदल कर इन्होंने लिखा। अब ये कहते हैं कि औरंगजेब हैं जिन्होंने मंदिरों को फोड़ा। आप
बाद पुजारियों ने कहा कि इस मंदिर को तोड़ना है, आप तोड़ दीजिए थोड़ा है, क्योंकि बाज ऐसे लुटेरे थे जिन्होंने माल को लूटा, लुधियाना उस तरफ दूर जाकर इन्होंने अपने माल को जमीन में डालकर ऊपर इन्होंने इमारत बन दी, नीचे माल दफन करके चोरी का माल ऊपर इन्होंने इमारत मंदिर बन दी। अब ये मंदिर है, अब औरंगजेब को मालूम हो गया कि इसके नीचे पैसे हैं जो लोगों से चुराए गए, चोरी का माल है इसके नीचे, तो कैसे निकाला जाए। तो पुजारियों से पूछा गया तो पुजारियों ने मशवरा दिया कि आप बिल्कुल मंदिर तोड़कर वो माल निकाल के हकदारों को पहुंचा सकते हैं। तो मंदिर तोड़ी गई मेरे दोस्तों। और उसके बाद एक मतलब हुआ है कि एक पुजारी ने इलीगल काम किया, जैसे हम सुनते आते हैं हमेशा, है ना, एक मंदिर में करके उसने एक साहब को दफन कर दिया नीचे। ये खबर पहुंची तो वो लाश की तलाश में आए तो आखिरकार मंदिर को फोड़ना पड़ा ताकि ये जो चोर है ये जो इनको हटाया जाए। ये दो वाकत मिलते हैं और दोनों के रीजन साथ मौजूद है, उसके बावजूद ये कहा जाता है कि ये मंदिर फोड़ते हैं, ये हिंदू दुश्मन है, बिल्कुल गलत बात है मेरे दोस्तों। आज भी ये काशी मथुरा हरिद्वार जहां बड़ी बड़ी मंदिर है, आज भी औरंगजेब के हाथों से लिखा करता औकाफ के कागजात उनके पास है। बाकायदा औरंगजेब ने इनके लिए औकाफ वक्फ किए थे और वहां से उन्हें आमदनी आती थी। और ये काशी के मंदिर के लिए बाकायदा ये दिल्ली से चिराग के लिए तेल भेजते थे, जहां एक चिराग हमेशा साल भर चलती रहती है, इस चिराग के लिए तेल की जरूरत, घी की जरूरत पड़ती है, तो कई किलो घी और तेल औरंगजेब भेजा करते थे मेरे दोस्त। तो ये बिल्कुल इन्होंने मुतवाजी हुकूमत कायम की, मुसलमान और हिंदुओं के दरमियान इंसाफ किया, किसी पर जुल्म नहीं किया। झूठ कहते हैं वो लोग जो ये कहते हैं कि इन्होंने बिल्कुल हिंदू के खिलाफ, हिंदू मजहब के खिलाफ जो हुकूमत कायम की, बिल्कुल गलत बात है। हाँ, इन्होंने अकबर के तरीके को छोड़ा, अकबर के तरीके को छोड़ा, अहले इल्म को करीब किया, और ये वो आदमी है मेरे दोस्तों, ऐसे इसकी मिसाल कहीं पर भी नहीं मिलती, पूरी तारीख में इसकी मिसाल नहीं मिलती। ये ऐसे बादशाह है जो बादशाह बनने के बाद, गद्दी में बैठने के बाद इन्होंने कुरान हिफ्ज किया, कुरान मुकम्मल कुरान बादशाह बनने के बाद हिफ्ज करते हैं, मुमकिन नहीं, मिसाल ही नहीं मिलती कहीं पर भी। बादशाह इतनी बिजी शेड्यूल, इतनी बड़ी हुकूमत, ये इदारा, ये एडमिनिस्ट्रेशन, इसमें ये वक्त निकालने पर कादिर थे और वक्त निकाल कर इसमें हिफ्ज करते थे, और बादशाह थे और कुरान इन्होंने मुकम्मल हिफ्ज किया। और जब हिफ्ज कर लिए तो दिल्ली के अंदर बाकायदा तरावी पढ़ाया करते थे इनकी इमामत में, और नमाज की ऐसी पाबंदी कि नमाज का वक्त आ जाए चाहे जो भी मामला हो सब उठा के लाके नमाज के लिए खड़े हो जाते। और लाहौर में इन्होंने एक मस्जिद बनाई जिसका नाम मस्जिद बादशाही, ये अंदलुस के अल्हम्ब्रा पैलेस से कुछ कम नहीं है मेरे दोस्तों, है ना। लोग जाते हैं ताजमहल देखते हैं, बता रहे हैं दूसरी इमारतें देखते हैं, इन इमारतों को देखिए कैसे औरंगजेब ने बनाया। और औरंगजेब ने बीजापुर के अंदर एक काला ताजमहल बनाया, एक काला ताजमहल बनाया, कहा जाता है शाहजहां की मुखालफत में इन्होंने बनाया, और शाहजहां को खबर देना चाहते थे कि तुम सफेद महल बना के औरतों के लिए दे रहे हो, औरतों के ख्यालात में मजनून बनकर अपनी बीवी के इसमें तुम एक ऐसी इमारत बना रहे हो, तो सारी दुनिया को बताना चाहते थे कि ये जो सफेद ताजमहल है ये काले ताजमहल से कुछ कम नहीं, ये बताना चाहते थे। बीजापुर में बहुत सारी इन्होंने इमारतें बनाई, ज़ुहर का आलम के तक़वे के ताल्लुक से आपने सुना, और नमाज की पाबंदी के जुमे की नमाज से पहले कहीं पर भी सफर में नहीं जाते, सुन्नत के पाबंद थे, और इतने बड़े बादशाह होने के बावजूद आम लोगों से इनका मुलाकात करना कोई बड़ी बात नहीं थी। कहा जाता है कि एक मतलब सड़क में जा रहे थे, इनके साथ इनके लोग थे, तो एक आदमी बड़ी तेजी से अपने घोड़े पे चल रहा था, जा रहा था, उसके हाथों से तलवार छूट के सीधे बादशाह के कदमों में आके गिर गया। ये आदमी समझ गया कि खलास अब मेरी बात खत्म होगी, तलवार मेरे हाथ से छूट के उनके कदम में गिरी और बादशाह अब मुमकिन नहीं कि मैं जिंदा रहूं। लेकिन औरंगजेब ने तलवार उठाकर देके बोला कि धीरे से जाओ भाई, इतनी तेज मत चलाओ। पर इस तरीके से मेरे दोस्त आवाम में भी घुल कर रहते थे, और ये जो सर फिरे लोग थे, तसव्वुफ का दावा करके सर फिरे लोग थे, इन्हें इन्होंने खत्म किया। एक साहब थे जिनका नाम सोफी सरमस, ये तसव्वुफ में इतने आगे बढ़े कि जिस्म में बगैर किसी कपड़े के दिल्ली के सड़कों में उतर आ जाते और कहते अनलहक, नमाज की पाबंदी नहीं, कुछ भी नहीं, अब दावा जबान में अनलहक ला इलाहा इल्लल्लाह, और पूरा जिस्म नंगा, बाकायदा बोलकर भेजे कि भाई ये तरीका सही नहीं, ये फितना है, क्या कर रहे हो, जाओ घर में, जो भी करना अपने घर में करो, सड़कों में क्यों उतराते हो। हजार मतलब तंबीह करने के बावजूद ये साहबाज नहीं आए, तो आखिरकार कहा जाता है इन्हें कत्ल करना पड़ा, क्योंकि इन्होंने सरीह कुफर छना, इन्होंने कहा कि मैं खुदा हूं, ये मुर्तद हो गया। तो मुर्तद होने की वजह से
और गजेब ने कत्ल किया। ऐसे गजेब रहमतुल्लाह बहुत सारे वाकयात हैं मेरे दोस्तों जिन्होंने बड़ा ही अमन का दौर कायम किया 50 वर्ष 6 साल की हुकूमत की। और इनका बहुत बड़ा कारनामा ये है इन्होंने फतवे जमा की फतावा आलमगीरिया के नाम से, सारी दुनिया में ये किताब मशहूर है। मसले के हनफी के बुनियाद पर ये किताब लिखी गई है और इसके तकरीबन 15 से 20 जिल्दें हैं। उस वक्त के उलमा जो माहिरीन फिक्के माहिरीन थे उन्हें इन्होंने जमा किया और कहा जाता है हमारे तमिलनाडु से कीड़े कलिकंदर से सदाकतुल्ला अप्पा नामी एक बहुत बड़े आलिम थे उन्हें बाकायदा उसमें उन्होंने दाखिल किया और एक कम्युनिटी बनाई और ये उलमा ने जमा होकर फतवा आलमगीरिया लिखा जो 20 जिल्दों से ज्यादा है। और हर मसले का ये मेरे दोस्त उसमें फैसला है, हर पेचीदगी का खासतौर पर हुकूमत के मसाइल इदारती मसाइल निज़ाम के मसाइल ये सब मसाइलों का इसमें हल है मेरे दोस्त। और किताब सुन्नत की बुनियाद पर इन मसालों की तदरीज हुई लिखा गया बाकायदा। बहरहाल ये इनके कारनामे हैं और उसके बाद 1707 में ये वफात पा जाते हैं और इनका इंसाफ मेरे दोस्तों मशहूर है। मैं समझता हूँ कि वक्त हमें साथ नहीं दे रहा है, वक्त हुआ चाहता है मैं मुख्तसर अपनी बात खत्म करता हूँ। ये 1707 में वफात पाए, 1707 ईस्वी में वफात पाए और वफात पाने के बाद उन्हें औरंगाबाद में दफन किया गया और उसके बाद उनके लड़के आए जो बिल्कुल नाकारा लोग थे, बेकार लोग थे, हुकूमत चलाने के काबिल नहीं थे। 1707 के बाद से लेकर 150 साल तक इनके औलाद ने हुकूमत की, कोई भी मजबूत आया नहीं। इनके औलाद में से मोहम्मद रंगीला है जिनके ताल्लुक से आपने सुना है ना, मोहम्मद शाह है, बहादुर शाह है, नाम बड़े हैं लेकिन काम बिल्कुल छोटे हैं। और इनके आखिरी बादशाह जिनका नाम बहादुर शाह जफर जो 1850 में मुठनी पैक्ट में दोबारा इन्हें बादशाह बनाया गया लेकिन अंग्रेज ने इन्हें पकड़ा और रंगून इन्हें भेज दिया और वहां जाकर वफात पा गए। तो 1850 में मुगलिया सल्तनत का खात्मा हो गया मेरे दोस्तों। ये मुख्तसर तारीख थी, हिंदुस्तान की भी तारीख आ गई। मैं इन्हें इस तारीख को इस वजह से पेश की कि आपके जहन में मालूम हो जाए रहे कि औरंगजेब रहमतुल्लाह अलैह के क्या वाकया थे। इंशाल्लाह कल की मजलिस में हम देखेंगे कि अंदलुस के अंदर मुसलमानों के साथ क्या पेश किया आया और कैसे मुसलमानों के साथ सलूक किया गया और कैसे मुसलमानों को निकाला गया और आखिर क्या वजूहात थे, वो क्या असबाब थे जिनकी वजह से मुसलमान अंदलुस छोड़ने के लिए मजबूर हो गए। और मुसलमानों की गलतियां ज्यादा थी और अल्लाह ने जब गलतियां की तो अल्लाह ने उन्हें सजा दी और अल्लाह का ही कानून है कि गलती करने वाला भुगतना पड़े, खिमियासा भुगतना उसके लिए जरूरी है। अقول قول هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين بكل ذنب وخطيئه فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم وصلى الله على نبينا محمد। كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون।